दोस्तों मनोजवा गर्मी से परेशान होता है और देखता झंडूलाल छतरी लेके मस्त सो रहा है। तो मनोजवा गुस्से में उसके बाल पकड़ के उसे जगाता है और जोर से थप्पड़ मारता है। तो झंडूलाल जाके उसके घर में गिरता है और पूरा घर उथल पुथल होने लगता है। तभी मनोजवा देखता है झंडूलाल उसकी प्रेग्नेंट बीवी के साथ बाहर निकलता है। तो मनोजवा बोलता, तुमने मेरी बीवी को प्रेग्नेंट किया है। और झंडूलाल के कान में कुछ बोलता है। तो झंडूलाल 90 की स्पीड में दौड़ के जाता है और मंगू बाबा को बुलाकर लाता है। पर मंगू बाबा फिसल जाते हैं और मनोजवा की बीवी के ऊपर गिरने वाले होते हैं। तभी मनोजवा एक डंडा उठा के बाबा को मारता है। तो बाबा जाके भैंस के पीछे गिरते हैं और भैंस उनके ऊपर पोटी करने लगती है। पर दोस्तों आप लोगों ने फिर भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया।